बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, ये देखें जी मदीना मुनव्वरा का मौसम बहुत ही खूबसूरत मौसम है। दिन के तकरीबन 1 बज चुके हैं, नमाज ज़ोहर की हो चुकी है। हम नमाज़ पढ़ के आए हैं तो माशाल्लाह बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। अब रुकी है थोड़ी देर के लिए, लेकिन लगता है और भी होगी इंशाल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह जी कितना पानी है सड़क पर। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह जी। मदीना मुनव्वरा में बारिश, मौसम बहुत खुशगवार हो गया जी अल्हम्दुलिल्लाह। 2-3 दिन गर्मी थी, लेकिन अब आज माशाल्लाह मौसम बहुत अच्छा हो गया। ये देखें भाई सफाई कर रहा है।